Very good morning, students. I hope you are healthy and safe. Today I'll start poem 2, that is Palanquin Bearers. Children, please listen to my pronunciation carefully. It is Palanquin Bearers. Now, what is the meaning of palanquin? Children, palanquin means पालकी या डोली जिसमें ब्राइड को या दुल्हन को बैठा के उसके हस्बैंड के घर लाया जाता था. दैट रेफर्स टू palanquin. Or bearer, what is bearer? The people who carry that palanquin on their shoulders. The people who bear that palanquin are called bearers. वो पालकी के बोझ को, जो उसके जो वेट को bear करते हैं, that is why they are called as bearers. So this poem is all about palanquin bearers, means the people who carry the palanquin. जो पीपल पैलनक्विन को अपने कंधे पे कैरी करते हैं, पालकी को अपने कंधे पे कैरी करके दुल्हन को उसके हस्बैंड के घर लेके जाते हैं, दे आर कॉल्ड बेयरर्स. सो दिस पोएम इज ऑल अबाउट पैलनक्विन बेयरर्स. चिल्ड्रन, this is called palanquin. You can see this is called palanquin, and the people who are carrying this palanquin, these people are called bearers. So this poem is all about palanquin bearers. All right. Children, first I'll recite the poem and then I'll explain the poem to you. Before you read, you must have observed the custom of carrying the bride in a palanquin after the wedding, through which she is taken into her new house. Children, बहुत टाइम पहले, अब तो ऐसा नहीं होता, अब जनरली लोग कार में लेके जाते हैं, कार से जाते हैं, बट बहुत टाइम पहले जो न्यूली वेडेड दुल्हन होती थी, जो न्यूली वेड दुल्हन होती थी, वो पालकी में बैठ के अपने हस्बैंड के घर जाती थी, अपने न्यू हाउस जाती थी. And a palanquin is a covered box type carrier, usually meant for one passenger. Children, as you can see, it is like a box. The shape of a palanquin is like a box. ये एक बॉक्स की तरह है और इसमें बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं होता है, इसमें कम स्पेस होता है, कि इसमें सिर्फ इट इज़ जनरली मेंट फॉर अ पर्सन, सिर्फ एक पर्सन के लिए ये बना होता है, इसमें बहुत सारे लोग नहीं एडजस्ट हो सकते हैं. And it is carried by an even number of men called bearers on their shoulder by means of a pole. ये आप देख रहे हो, ये तो आपका पैलनक्विन है, ये आपके बियरर्स हैं और ये आपका पोल है जिसके थ्रू इन लोगों ने पकड़ा. जो बियरर्स हैं वो जो पैलनक्विन को कैरी कर रहे हैं एक पोल के थ्रू कर रहे हैं. दिस पोल इज़ अटैच टू दैट पैलनक्विन, ताकि वो लोग उस पैलनक्विन को ईजिली कैरी कर पाएँ. So, and it is generally it is carried by an even number of men. Even means 2, 4, 6, 8, ताकि डिसबैलेंस ना हो. मीन्स आगे जितने लोग रहेंगे उतने ही लोग पीछे भी रहेंगे. इफ़ वन पर्सन इज़ देयर इन द फ्रंट, देन वन पर्सन विल बी देयर एट द बैक. अगर दो लोग रहेंगे आगे तो दो लोग पीछे रहेंगे. इस तरह से इट इज़ कैरिड बाय एन even number of men. So children, first I will recite this poem to you. Please listen carefully. Please listen to the pronunciation properly. Lightly, oh lightly, we bear her along. She sways like a flower in the wind of our song. She skims like a bird on the foam of a stream. She floats like a laugh from the lips of a dream. Gaily, oh gaily, we glide and we sing. We bear her along like a pearl on a string. Softly, oh softly, we bear her along. She hangs like a star in the dew of our song. She springs like a beam on the brow of the tide. She falls like a tear from the eye of a bride. Lightly, oh lightly, we glide and we sing. We bear her along like a pearl on a string. And this poem is composed by Sarojini Naidu. Palanquin Bearers is composed by Sarojini Naidu. Now let us read something about the poet. Sarojini Naidu, she was born in 1879 and she died in 1949.
She was a Bengali poet who was also known as the Nightingale of India. Children, Nightingale is the title which was given to her because she wrote beautiful poems. वो बहुत beautiful, बहुत अच्छी कहानियाँ लिखती थी. You know Nightingale, Nightingale is the name of a bird who sings beautiful song. तो उनको ये title मिला था. She has written many children's poems and was an important figure in India's fight for independence from the British colonial rule. Children, she has written many poems, many children poems, and she was a very important freedom fighter. She was an important figure in India's फाइट फॉर इंडिपेंडेंस के टाइम में जो फाइट हो रही थी उसमें ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट फिगर थी. शी वॉज अ वेरी इम्पॉर्टेंट freedom fighter during British colonial rule. All right, so I have just recited this poem and now I'll explain this poem. This poem comprises of 2 stanzas. Okay children, now I'll start explaining you this poem. Lightly, oh lightly, we bear her along. She sways like a flower in the wind of our song. So these are the lines that are said by the palanquin bearers. वो बोल रहे हैं कि जब वो डोली उठा रहे हैं वो अपना फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रहे हैं डोली उठाते टाइम. हाउ दे आर फीलिंग, हाउ दे आर एक्सप्रेसिंग देयर फीलिंग्स. दे आर कैरिंग अ न्यूली वेड ब्राइड और वो कह रहे हैं कि हम लोग बहुत खुश हैं. दे आर एक्सप्रेसिंग देयर हैप्पीनेस वाइल दे आर कैरिंग द ब्राइड. वो जो ब्राइड है वो इतनी हल्की है, वो बहुत हल्की है और उन्होंने बहुत हल्के से उस डोली को उठा रखा है. लाइटली, ओ लाइटली वी वेयर हर अलॉन्ग. बहुत ही संभाल के लाइटली धीरे धीरे उन्होंने उसको उठा रखा है. शी स्वेज लाइक अ फ्लावर इन द विंड ऑफ आवर सॉन्ग. स्वेज मीन्स मूव स्लोली फ्रॉम साइड टू साइड. चिल्ड्रन, जब बहुत तेज़ हवा चलती है तो फ्लावर्स का मूवमेंट कैसा होता है, वो बिल्कुल लाइटली हवा में उड़ता रहता है. उसी तरह से जो ब्राइड अंदर बैठी है उसका मूवमेंट भी वैसा ही है. इट इज़ लाइक अ फ्लावर. तो यहाँ पे palanquin bearers ने ब्राइड को फ्लावर से कंपेयर किया है. दे हैव कंपेयर्ड द ब्राइड विद अ फ्लावर. मीन्स दे आर सेइंग शी इज़ सो ब्यूटिफुल, शी इज़ सो डेलिकेट एंड शी इज़ लाइक अ फ्लावर. वो बिल्कुल लाइट है उस फ्लावर की तरह. जब फ्लावर विंड में ब्लो करता है, उड़ता रहता है, उसी तरह से ब्राइड भी है. और palanquin bearers इतने खुश हैं कि वो गाना गाते हुए ब्राइड को ले जा रहे हैं. दे आर सिंगिंग अ सॉन्ग, दे आर एन्जॉइंग देयर जर्नी एंड दे आर टेकिंग देयर ब्राइड टू हर न्यू हाउस. नाउ शी skims like a bird on the foam of a stream. Skims means move quickly and foam means bubbles. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि now they are saying that she is like a bird. यहाँ पे ब्राइड को बर्ड से कंपेयर किया गया. शी इज़ कंपेयर्ड विद अ बर्ड. जैसी बर्ड बिल्कुल छोटी सी होती है, प्यारी सी, लाइट वेट की. अगर उसे पानी पीना होता है तो वो बहुत क्विकली ऊपर से नीचे आती है, वो पानी पी के जल्दी से ऊपर चली जाती है. तो शी इज़ लाइक दैट ओनली. वो स्ट्रीम के वो अपने बीक को स्ट्रीम से टच भी नहीं करती है, वो बस जल्दी से पानी पीती है एंड शी गोज़ बैक. सो दे हैव कंपेयर्ड द ब्राइड ऑल्सो विद अ बर्ड. वो ब्राइड भी इतनी लाइट है, वो बिल्कुल हल्की सी है एंड दे आर एन्जॉइंग द जर्नी while carrying the bride to her new house. So here she is compared to a bird. She floats like a laugh from the lips of a dream. She floats like a laugh from the lips of a dream. Children, whenever you are seeing a dream and especially a very happy and good dream, then automatically a smile comes on your lips, right? वो अपने आप एक प्यारी सी मुस्कुराहट आपके फेस पे आ जाती है. तो हेयर ऑल्सो द ब्राइड इज़ कंपेयर टू दैट लाफ. वो उस मुस्कुराहट से उन्होंने ब्राइड को कंपेयर किया है. उसके जो उस टाइम जो मुस्कुराते हैं हम, जो स्माइल करते हैं, शी इज़ कंपेयर टू दैट स्माइल दैट कम्स ऑन द लिप्स. वो इतनी ब्यूटिफुल है, इतनी प्यारी है. तो दैट इज़ वाई दे आर कंपेयरिंग हर टू द स्माइल. Gaily, oh gaily, we glide and we sing.
मीन्स वो लोग इतने खुश हैं palanquin bearers, they are so happy, they are saying that we are very happy and we are very privileged to carry the bride. और वो इतने खुश हैं कि वो गाना गाते गाते जा रहे हैं, वो लोग बहुत खुश हैं कि वो उस ब्राइड को कैरी किए हुए हैं palanquin में. वी बेयर हर अलॉन्ग लाइक अ पर्ल ऑन अ स्ट्रिंग. वो बोल रहे हैं कि हमने ब्राइड को ऐसे उठा रखा है जैसे कि एक डोरी में, एक स्ट्रिंग में हम पर्ल को होल्ड करते हैं. स्ट्रिंग मीन्स धागा, डोरी, एंड पर्ल मीन्स मोती. मोती इज़ वेरी प्रीशियस, दिस पर्ल इज़ वेरी प्रीशियस. तो इसी तरह से ब्राइड भी है. palanquin लाइक एक इट इज़ लाइक अ स्ट्रिंग एंड द ब्राइड इज़ लाइक अ पर्ल. वो मीन्स इतनी प्रीशियस है, उन्होंने उसे बहुत संभाल के, बहुत जेंटली केयर के साथ उसको उठा रखा है ताकि वो गिरे नहीं, ताकि उसकी जर्नी सेफ हो, उसे कोई नुकसान ना पहुँचे. सो हेयर द ब्राइड इज़ कंपेयर टू दैट पर्ल विच इज़ ऑन अ स्ट्रिंग, जिसको हम लोग बहुत ही संभाल के, बहुत केयर के साथ उठाते हैं. Now let's come to the second stanza. Softly, oh softly, we bear her along. So they are holding the bride very softly and gently, क्योंकि bride बहुत beautiful सी, नाजुक सी है. So that is why they are holding her very softly, बहुत care के साथ वो चल रहे हैं उस palanquin को लेकर के जिसके अंदर bride बैठी हुई है. She hangs like a star in the dew of our song. नाउ दे आर सिंगिंग अ सॉन्ग. एंड जो उनका सॉन्ग है, जो वो सॉन्ग गा रहे हैं, वो कैसा है? वो एक ड्यू ड्रॉप के जैसा है. और ड्यू ड्रॉप के ऊपर कुछ बिल्कुल चमकता सा, बिल्कुल शाइन करता हुआ, एक डायमंड जैसा शाइन करता हुआ होता है. और उस शाइन को, उस स्टार को उन्होंने ब्राइट से कंपेयर किया है. वो अपने सॉन्ग को ड्यू ड्रॉप बोल रहे हैं, और जो ड्यू ड्रॉप के ऊपर जो बिल्कुल शाइन करता होता है, उन्होंने उस शाइन को ब्राइट से कंपेयर किया. दे हैव कंपेयर द ब्राइट टू द स्टार इन द ड्यू ड्रॉप. ड्यू ड्रॉप के ऊपर जो भी शाइन होती है, लाइक अ डायमंड, लाइक अ स्टार, सो दे हैव कंपेयर्ड द ब्राइड विद दैट स्टार ऑफ द ड्यू ड्रॉप. शी स्प्रिंग्स लाइक अ बीम ऑन द ब्रो ऑफ द टाइड. मीन्स शी राइजेज लाइक अ रे ऑफ लाइट सीन ऑन द टॉप ऑफ द टाइड. मीन्स जैसे ही रिवर या सी में वेव उठती है, कोई भी वेव जो बिल्कुल टॉप पे पहुंचता है, और जब भी वो वेव टॉप पे होता है और जब सन रेज, सनलाइट उसके ऊपर बिल्कुल एकदम से पड़ती है, तो वो बिल्कुल ब्राइट हो जाता है और बिल्कुल शाइन करता है. तो उसी शाइन से, उसी बीम से ब्राइड को यहाँ पे कंपेयर किया है palanquin bearers ने. वो बिल्कुल जो शाइन होता है, वो बहुत खूबसूरत, ब्यूटीफुल सी लाइट होती है जो चारों तरफ फैल जाती है, जो बिल्कुल टॉप पे होती है. तो दे हैव कंपेयर्ड दैट शाइन विद द ब्राइड. She falls like a tear from the eyes of her bride. Now, children, bride is very happy because she is moving to a new house, but because she is starting a new life. But now अभी उसकी आँखों से tears आ रहा है. Why? Because she is sad also, because she has left her parents. वो अपने पेरेंट्स को अपने पेरेंट्स उसके साथ नहीं जा रहे हैं. She has left her parents, so she is sad also. She is very sad. So here the bride is also compared to the tears. जब दुल्हन रोती है, जब विदाई होती है, जब ब्राइड रोती है, आप लोगों ने देखा होगा, तो उसी तरह से उस आंसू से, उस टीयर्स से ब्राइड को कंपेयर किया गया है यहाँ पे. Lightly, oh lightly, we glide and we sing. फिर ये यहाँ पे कह रहे हैं palanquin bearers कि बहुत ही lightly we are carrying, very lightly and carefully we are carrying the bride, so that her journey is very smooth and we are also enjoying our journey. हम लोग अपना जर्नी भी इंजॉय कर रहे हैं और तभी हम लोग बहुत खुश हैं. वी आर सिंगिंग अ सॉन्ग ऑल्सो. वी बेयर हर अलॉन्ग लाइक अ पर्ल ऑन अ स्ट्रिंग. सो अगेन दे आर सेइंग कि हम लोगों ने उसको बहुत संभाल के उठाया हुआ है. वी आर कैरिंग दैट ब्राइड वेरी केयरफुली सो दैट शी डज़ नॉट फॉल, शी इज़ नॉट फेसिंग एनी प्रॉब्लम. उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, और वो बिल्कुल पर्ल की तरह उन्होंने उसके संभाल के रखा हुआ है. स्ट्रिंग मीन्स दैट palanquin और पर्ल मीन्स ब्राइड. यहाँ पे पर्ल को ब्राइड से कंपेयर किया गया है एंड स्ट्रिंग को palanquin कहा गया है. सो आई होप दिस poem is clear to you. It is a very beautiful poem about the palanquin bearers. They are explaining about the bride, about the journey of the bride from her father's home to her husband's home.
Thank you, children.